शफल हेडफोन। क्विक रिव्यू के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, मैं काशिफ खान एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल काशिफ रिव्यूअर्स में। आज के इस फ्रेश और कमाल के एपिसोड में आपके लिए लेकर आए हैं यही एक वायरलेस हेडसेट जो कि आ जाता है हेडकोम की तरफ से। इस वायरलेस हेडसेट का नाम है शफल हेडफोन। ये काफ़ी प्रीमियम हेडसेट है जिसकी अनबॉक्सिंग आज हम करने वाले हैं और इसका करेंगे एक छोटा सा रिव्यू। पीछे की साइड अगर देख लेते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्लूटूथ वर्जन 5.0 और इकोनॉमिक कंफर्ट और कुछ और भी चीज़ें, जैसे कि इसमें माइक्रो SD कार्ड सपोर्ट करता है और लेदर पैडेड। और आगे की तरफ देख लेते हैं ऊपर हेडकोम, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया है। और इस हेडफोन का मॉडल नंबर जो कि दिया गया है AD3028। तो कुछ इस तरीके का ये बॉक्स है, 1 ईयर की वारंटी के साथ आ जाता है। नीचे और भी ज़्यादा फीचर्स मेंशन किए गए हैं, इसको नहीं देखेंगे क्योंकि आगे वीडियो में आपको बता ही दूँगा क्या क्या फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। हेडफोन वायर्ड और वायरलेस दोनों ही से बना सकते हैं क्योंकि इस बॉक्स के अंदर आपको एक वायर मिल जाती है, ऑक्स टाइप वायर, जिसके थ्रू ये बन जाएगा वायरलेस हेडसेट भी इसमें मिल जाते हैं। तो सिंपली यहाँ से इसको अनबॉक्स करते हुए देखते हैं। इसके अंदर एक ब्लैक कलर की ट्रे मिल जाती है। जिस ट्रे को अपन निकालते हुए देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का एक काफ़ी छोटा सा और प्यारा सा हेडफोन रखा हुआ है, जिसे हम उठा करके रख देते हैं साइड में और आते हैं इस केबल की तरफ। ये केबल है एक ऑक्स केबल जो कि आ जाती है गोल्ड प्लेटिंग के साथ, काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। इस ई केबल के थ्रू आप इस वायरलेस हेडफोन को बना सकते हैं एक वायर्ड हेडफोन, जिसके थ्रू काफ़ी अच्छी क्वालिटी आप पाएंगे साउंड्स की गेम्स खेलने में, क्योंकि वायरलेस हेडफोन उतने अच्छे तरीके से काम में नहीं आ पाते हैं। तो ये वायर ईयरफोन बना के आप इससे गेम भी खेल पाएंगे और काफ़ी अच्छा फील्स ले पाएंगे। तो इसे रख देते हैं साइड में और आते हैं इसकी USB केबल की तरफ, जो कि सिंपली USB केबल है, टाइप C नहीं दी गई है। टाइप C दी गई होती तो काफ़ी मज़ा आ जाता, लेकिन ये टाइप C नहीं है। लेकिन 899 रुपीज़ में मुझे नहीं लगता आपको कोई भी हेडसेट देगा एक टाइप C केबल। तो 899 रुपीज़ में काफ़ी अच्छा हेडसेट लगा, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये वीडियो। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए। लाइक का बटन आपको नीचे मिल जाएगा और सब्सक्राइब का बटन तो आप ही जान नहीं लगे होंगे क्योंकि हर वीडियो में आपको बोला जाता है। हाँ, बोला जाता है, तो उसको भी कर दीजिए जल्दी से सब्सक्राइब। और वीडियो को आगे बनाते हुए देखते हैं इसी हेडफोन को। ये काफ़ी छोटा सा हेडफोन, कुछ इस तरीके से इसको करते हैं फिक्स और ये हो जाता है कुछ इस तरीके का। यहाँ पे आपको मिल जाती है हेडफोन की ब्रांडिंग, काफ़ी प्रीमियम लगता है। ऊपर की तरफ आपको देखने मिल जाता है यही वायरलेस AD3028 मॉडल नंबर इसका दिया गया है। और साइड में देख लेते हैं तो यहाँ पे कुछ बटन्स दिए गए हैं जिसके थ्रू आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। ये पहला बटन आपको दिया गया है एक कॉल पिकअप के लिए और पॉज एंड प्ले के लिए। अगल बगल में आपको कुछ 2 बटन और दिए गए हैं, जैसे वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप और प्रीवियस और नेक्स्ट सॉन्ग आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे एक पावर बटन, ऊपर की तरफ FM। जी हाँ, इसमें FM भी आपको इनबिल्ट मिल जाता है। तो इस हेडफोन को ऑन करने का तरीका कुछ सिंपली इस पावर बटन को दबा कर रखिए और कुछ इस तरीके की आपको रेड और ब्लू कलर की लाइट दिखेगी, तो और ये हो जाएगा ऑन। जी हाँ, कुछ इस तरीके सिंपली तरीके से ये हो जाता है ऑन। और अगर इसको सिंपली आपको अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है तो आप ब्लूटूथ को ऑन करिए, उसमें आएगा आपको डिवाइस हेडफोन करके कुछ और उसमें दबा दीजिए और ये हो जाएगा आपके मोबाइल से कनेक्ट। तो इतने जो फील समझ में आ रहा है, काफ़ी प्रीमियम सा लग रहा है। और एक काफ़ी अच्छी चीज़ लगी इसकी कि इसको आप रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से, देखिए टूटेगा नहीं। देख पा रहे हैं, आपको करके दिखा रहा हूँ मैं। काफ़ी ड्यूरेबल लग रहा है और जो मैट फिनिश दी गई है साथ में वो भी काफ़ी अच्छी है। अंदर ये लेदर टाइप का लग रहा है मुझे, लेकिन कंफर्म नहीं है कि ये लेदर ही दिया गया है या फिर कुछ और है। करीब से दिखा देता हूँ आपको, कुछ इस तरीके का है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी समझ में आ रही है। सारे फीचर्स के साथ आपको इधर पे एक SD कार्ड पोर्ट मिल जाता है, जिसमें आप अपना SD कार्ड लगा के डायरेक्टली इस वायरलेस हेडफोन से आप म्यूज़िक का फील कर सकते हैं। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है ये चार्जिंग के लिए आपका USB टाइप पोर्ट। तो इस हेडसेट को देख के मुझे एक सोनी के हेडसेट की याद आ रही है, जिसमें कुछ इसी तरीके के बटन दिए गए थे और वो आता था 30,000 रुपीज़ का। बिल्कुल ये फेयर कंपैरिजन नहीं होगा इसके और इसके बीच में, इसीलिए मैंने नहीं करना चाहूँगा। वो काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन प्राइस का भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। लेकिन जो ऐसी प्राइसिंग में आ जाती है, जैसे कि लीफ के कुछ बेस हेड्स एंड बेस हेड्स 2, जो कि बेस हेड फर्स्ट 1000 रुपीज़ में आ जाता है, बेस हेड 2 तो 1500 रुपीज़ का है। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ 899 रुपीज़ का और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कॉम्पिटिशन देने वाला है उस हेडफोन को। तो 899 रुपीज़ में इतना प्यारा हेडसेट आपको मिल रहा है, तो आपको अगर ये हेडसेट चाहिए तो आपकी डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से खरीद सकते हैं। मुझे काफ़ी अच्छा लगा और सोचा आपके लिए एक वीडियो बनाऊँ। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, इसको ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। जो काम की चीज़ें थी मैंने आपको बता दी और साउंड क्वालिटी में आपको बताऊँ सही में काफ़ी इम्प्रेसिव। मैं आगे आपके लिए लाएंगे काफ़ी अच्छी अच्छी सी वीडियोज़। तो उन
वीडियोस के लिए करिए इंतजार और दबा दीजिए एक बार फिर से लाइक बटन को अगर नहीं दबाया है अभी तक, तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही, और आगे की वीडियोस में आपके लिए लेके आने वाले हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग से गैजेट्स। तब तक के लिए बाय बाय।